Hello बच्चों, let's see the question. The question says that find the maximum and minimum values if any without using derivative of the following function. सब यहाँ पर आपको दिया गया है f(x) is equal to x cube minus 1 on r. सबसे पहले की कॉन्सेप्ट की बात करते हैं. द की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन इज यहाँ पर आपको जो है मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालनी है. तो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं? Maximum and minimum values can obtain by putting different values of x in given function. गिवन फंक्शन में हमारे x अननोन है, इसलिए मैंने यहाँ पर x लिखा है. तो x की डिफरेंट वैल्यूज से आप निकाल सकते हैं मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू. दिस इज द की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन. अब हम अपने क्वेश्चन के सॉल्यूशन की तरफ चलेंगे. हमारे क्वेश्चन में यहाँ पर दिया गया है f(x) इज इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस 1. ठीक है, जहां पर आप देख सकते हैं जो आपका x है वो बिलोंग्स टू r है. अब देखिए जो x क्यूब होगा, x की वैल्यू आप कुछ भी रखिए, तो अगर आप बढ़ते वैल्यू बढ़ाते चल जाओगे x की वैल्यू, तो ये बढ़ते इन्फिनिटी तक पहुंच जाएगी. यानी कि x इन्फिनिटी से तो कम होगा, और घटाते चल जाओगे तो माइनस इन्फिनिटी तक चलती चल जाएगी. तो इसका मतलब ये माइनस इन्फिनिटी से बड़ा और प्लस इन्फिनिटी से छोटा, इनके बीच में होगा x. तो अगर आप इसमें से -1 कर देते हैं सब तरफ, तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब माइनस 1. ठीक है, और यहाँ इन्फिनिटी में आप कुछ भी जोड़ो घटाओ कुछ नहीं फर्क पड़ता, तो ये भी रहेगा सेम. और माइनस इन्फिनिटी में भी सेम, तो यहाँ भी सेम रहेगा. तो और यही क्या है आपका, यही आपका फंक्शन है. तो यानी कि जो आपका फंक्शन है वो इन्फिनिटी से कम और माइनस इन्फिनिटी से बड़ा है, यानी कि माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच है. और जब भी आपका फंक्शन माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच पड़ रहा है और ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकल रही है, इसका मतलब आप इसकी एग्जैक्ट मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू नहीं निकाल सकते. तो हम यहाँ पे लिख देंगे हैंस मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यूज, या फिर ऐसे लिख देंगे वी डू नॉट हैव या f(x) डज नॉट हैव. The maximum and minimum value. और यही आपका आंसर हो जाएगा. सो द फाइनल आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज the f(x) does not have minimum and the maximum values. Hope you understood it well. Best of luck. Thank you.